बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज अरब सागर बात्या आसना आतंक जहाँकि बात्यार गतिपथ देखि आचंबित वैज्ञानिक तेज एने सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग जाना संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पढ़ुंट आपंकर सांग साथी मानक वीडियोटी को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर चैनल में नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखि था तेज अरब सागर बात्या आसना आतंक बात्यार गतिपथ देखि आचंबित वैज्ञानिक भूपृष्ठर लघुचाप सृष्टि हो समुद्र उपर नेला बात्यार रूप तेज बात्यार रूप नेला अरब सागर सृष्टि लघुचाप धीरे धीरे यहाँ मझी समुद्र में भयंकर रूप नेउछे तेज बात्या आसनार रूप देखि आचंबित होती पाणीपाग विज्ञानी 48 वर्ष पर यार बात्यार गतिपथ देखि आश्चर्यचकित हो पड़ती वैज्ञानिक तेज 1976 मसीहा पर प्रथम थर कौन बात्या स्थलभाग अतिक्रम कर समुद्र में उग्र रूप नहीं तेज गुजरात भूपृष्ठ उपर लो प्रेसर सिस्टम सृष्टि होबारु यह प्रभाव में प्रबल वर्षा होता तेज आश्चर्यकर कथा होची लघुचापर अवपातर रूप नहीं अरब सागर आड़क आगे गभीर अवपातर रूप नहीं आउ एबे यह बात्यार रूप नहीं तेज यह बात्या को आसना नामित कर साधारणतः मौसुमी समय अरब सागर तापमात्रा 26 डिग्री सेल्सियस तले रुहे आ बात्या सेतबेले सृष्टि हुए जेतेबेले तापमात्रा 26.5 डिग्री उपर रहे से जुलाई सेप्टेम्बर मध्य अरब सागर बात्यार संभावना रही है आउ एबे आसना बात्या गुजरात उपकूल 170 किलोमीटर दूर रही है तेज ओमान आड़क आगौछि आसना आउ एबे बंगोपसागर लघुचाप नेब अवपातर रूप 5 जिला को ऑरेंज वार्निंग पहाड़िया अंचल में भूस्खलन आतंक तेज प्रबल अति प्रबल वर्षार आशंका थिबारु एही सब जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी कर दैछि तेज से 5 जिला हेउछि नुआपड़ा बलांगीर कलाहांडी कंधमाल और गंजाम जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही है सेप्टेम्बर 1 तारिख अर्थात आज दक्षिण ओडिशार अनेक जिले में प्रबल वर्षा होइपारे